कोटपुतली कस्बे के मोहल्ला बड़ाबा स्थित वार्ड नंबर 30 में सागरमल की धर्मशाला के पास लगे ट्रांसफार्मरों में मंगलवार तड़के शॉर्ट सर्किट हो जाने के कारण करंट लगने से 2 राष्ट्रीय पक्षी मोर की मृत्यु हो गई। पार्षद प्रतिनिधि मुखिया पायला ने मौके पर पहुंचकर थानाधिकारी दिलीप सिंह शेखावत को सूचना दी। मौके पर पहुंची पुलिस टीम ने शवों को बरामद कर वन विभाग के कार्मिकों को सुपुर्द किया, जिनके द्वारा राष्ट्रीय पक्षी का अंतिम संस्कार निर्धारित गाइडलाइन से किया गया।